मनदीप कहाँ जा रहे हैं हम? बोलो जल्दी एक बार, कहाँ जा रहे हैं? साले इतना झूठ नहीं बोलना था, सच सच बताओ। अभिषेक कहाँ जा रहे हैं हम? कुछ एड ऑन करना चाहेंगे जी आप? लड़की पगलू देखिए, जाने का रास्ता यहाँ से घूम के था, मगर हमें अलग चले, हम शॉर्टकट ले रहे हैं पहाड़ी के रास्ते। नदी पहले पार करके आए, फिर पहाड़ पे चढ़ेंगे, फिर उस साइड सेवन सिस्टर फॉल पड़ेगा, फिर ओके। रास्ते में जा रहे हैं, हमारे दोस्त ने गलती कर दी बैगी पैंट पहन के, और हमारे साथ 4 कुत्ते भी आ रहे हैं आगे आगे, वो भी अपना साथ दे रहे हैं हमारा। उन्हीं रोड के साथ हम भी निकल जा रहे हैं सेवन सिस्टर फॉल्स की ओर। रास्ते से पहाड़ चालू हो गया। नया आउटफिट में कितना मैचिंग लग रहा है। आगे गाइस हमको जाना था और हमने प्रोग्राम पहाड़ को क्रॉस किया है। यू वांट टू बी एबल टू सी दैट, वो दोनों पहाड़ पीछे वाले हैं, और हम जा रहे हैं बस पास नहीं वाले हैं। ओके कैच इट। वाओ गाइस, ये हमारी जगह की पार्क है। आज फ्राइडे तो बंद है, बट जस्ट लुक एट द व्यू। ये सिक्योरिटी ले रहे हैं, मुझे कैमरे क्वालिटी अच्छी आ रही है। चलो अब हम थोड़ा कंटेंट शूट कर लेते हैं। ये डॉग हमारे साथ आए हैं। ये देखिए इन लोगों ने बोट बैठ दो, अब फंस गए लोग तो फिर पानी निकालेगा इन्हें। हाय बोलो, हाय बोलो, हाय। वो देखिए तो ये सब पार्टी कितना अच्छा है ना, ऐसे एक्सप्लोर करते रहना चाहिए। और ये स्पेशल क्लास करेंगे। चलिए जय हो माता की।